हाय गाइस, गोलावती पानी दिस गाइस। इज अ सिलचर वाटर सिटी ऑफ सिलचर। हम लोग दाढ़ी काटने के लिए आए हैं। ये देखिए वाटर सिटी ऑफ सिलचर। हाय गाइस, गले पर जल उठ गया है गाइस। ये हमारा घर है और हम यहाँ पे पार्टी कर रहे हैं। गोरे भी तो गोला जोल। दिस इज अ सिलचर वाटर सिटी ऑफ सिलचर गाइस। देखिए इतना पानी, गले तक पानी है। ओ भाई साहब, इतना पानी मेरा दादू नहीं मैंने देखा। मेरा घर में इतना पानी है, बाहर तो पानी पानी। देखिए पूरा वॉल डूब गया है हमारा। ये देखिए गेट भी डूब गया है हमारा। बहुत ही खराब पोजीशन है हमारा। हम लोग गला में पानी है, फंसे हुए हैं हम लोग हमारे घर पे। हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद। ये क्या हुआ? गोलावती पानी आ गया, गमछा भी खुल गया मेरा लेंटी। ये देखिए गमछा क्या हुआ। हम लोग शेव करने आया है पानी में। बापू दादा भी डूब क्या हो रहा है बाहर? हमारा ठाकुर रूम देखिए, सिंहासन डूब गया है। इतना बड़ा सिंहासन, हमारा सिंहासन भी डूब गया। ये देखिए गेट की तरफ पानी देखिए।